बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे टी डे सिरप के बारे में, इसके इस्तेमालात, इसके साइड इफ़ेक्ट्स। पहले हम बात करते हैं इसके इस्तेमालात, यूज़ेस। ये किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है? नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, एलर्जी से बनने वाले छोटे छोटे दाने। हम बात करते हैं कि किस उम्र में कितना इस्तेमाल करना चाहिए। 10 से 15 साल की उम्र में 1 चम्मच सुबह शाम, 15 से अबव 1.5 से 2 चम्मच सुबह शाम। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स। ये ज़्यादा तेज़ डोज इस्तेमाल करने से उल्टी भी आ सकती है। नींद गालिबन इसके ज़्यादा इस्तेमाल से नींद का खदशा होता है, नींद आती है, इसमें हल्की सी गनूदगी होती है।